नमस्कार दोस्तों, आपका यूट्यूब चैनल में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एसएससी सीएचएसएल 2016 के टाइपिंग और टेस्ट के बारे में। तो दोस्तों, इसका भी डेट आ गया है कि कब होगा इसका टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट का जो डेट है वो है 20 नवंबर से लेके 19 दिसंबर के बीच में। और दूसरा जो मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ये आरटीआई रिप्लाई के थ्रू जो आया है वो दे रहा हूँ। और दूसरा जो इन्फॉर्मेशन आया है कि जो एमटीएससी यानी एमटीएस का जो एग्ज़ाम हुआ था अभी री एग्ज़ाम, उसमें 19,95,813 कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं। मतलब इतने लोग एग्ज़ाम दिए हैं, जिसका एग्ज़ाम हुआ था 16 सितंबर से लेकर 31 अक्टूबर के बीच में। तो दोस्तों, यही दो मेन जानकारी है, क्योंकि इसके लिए मेरे पास बहुत सारे कमेंट आए थे कि एसएससी सीएचएसएल 2016 का टाइपिंग टेस्ट कब होगा। तो ये पता चल गया कि इसका टाइपिंग टेस्ट जो होगा 20 नवंबर से लेके 19 दिसंबर के बीच में होगा। तो अगर इससे कुछ आपको जानकारी मिली हो, कुछ इन्फॉर्मेशन मिली हो, तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा, शेयर कीजिए। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। जय हिंद।